इसमें देखिए इस साइड रीडिंग नहीं आ रहा है और इस साइड से रीडिंग आ रहा है, देखिए। जबकि इसके दोनों साइड से रीडिंग आ रहा है, तो इसमें नहीं आ रहा है। तो इसको हम देखते हैं कि यहाँ से क्या दिक्कत है। अभी तक जो फॉल्ट मिला है, यहाँ से एक तो Y2 का ट्रांजिस्टर ख़राब है, जिसकी जगह 50 ही 50 लगाया है, और यहाँ का 110 ओम्स का रेजिस्टेंस कटा था वो लगाया है। अब उसके बाद देखते हैं यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस या ट्रांजिस्टर से ऐसा फॉल्ट होगा। तो रीडिंग सही हो गया है। देखिए यहाँ का एक 4R3 करके रेजिस्टेंस था जो कटा हुआ था, तो वहाँ पर 4.7 ओम्स का रेजिस्टेंस डालें। एक यहाँ 4R7 है और एक इसके बगल में 4R7 यहाँ पर कटा हुआ है, देखिए। हमारा कंट्रोलर पूरी तरह से ओके है।